हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। आज हम बात करेंगे ओ की साउंड। ओ, आउ, अ, छोटा ऊ, बड़ा ऊ एंड औ कब होती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओ प्लस कॉन्सोनेंट प्लस साइलेंट ई हो तो साउंड ओ की होती है। अब देखिए, होम, होप, नोट, नोज, रोप। इसमें ओ के बाद कॉन्सोनेंट है, फिर साइलेंट ई है। ओपन सिलेबल में ओ, ओपन सिलेबल हो तो ओ की साउंड होती है। गो, नो, सो, होटल, लोकल। ओपन सिलेबल का मतलब होता है जहाँ पर हम वर्ड को इकट्ठा बोलते हैं, जितने वर्ड को, और उसके बाद कोई कॉन्सोनेंट नहीं होता, वो ओपन सिलेबल होता है। अब देखिए, होटल में हो को हमने बोला, हो के बाद कोई कॉन्सोनेंट नहीं है, टल अलग साउंड में आता है, इसलिए होटल में ओ की साउंड है। ओ ए हो तब भी साउंड ओ की होती है। बोट, रोड, कोट, गोट। ओ डब्ल्यू हो तो कभी कभी साउंड ओ की होती है, जैसे स्नो, शो, ग्रो, येलो। पर ओ डब्ल्यू हमेशा ओ नहीं होता, कभी कभी आउ की साउंड भी देता है, जैसे काउ, नाउ, हाउ, ब्राउन एंड टाउन। अब आगे देखिए, कभी कभी दो कॉन्सोनेंट के बीच में ओ होने पर आ की साउंड होती है। सन, दो कॉन्सोनेंट के बीच में ओ है। कम, लव, मंथ। कॉन्सोनेंट के बाद लॉन्ग वॉवल साउंड आने पर बड़ा ऊ प्रोनाउंस करते हैं। देखिए, डू, टू, हु, मूव, प्रूव। वर्ड में शॉर्ट वॉवल साउंड आने पर ओ को छोटा ऊ प्रोनाउंस करते हैं। वुमेन, वुल्फ, वुड, वूल। अक्सर ओ आर आने पर ऑ की साउंड प्रोनाउंस होती है। मोर, फॉर, हॉर्स एंड बॉर्न। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। आज का टॉपिक यहीं तक, आगे फिर मिलेंगे, तब तक बाय बाय, टेक केयर।